गाइस बहुत ही दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि भाई रॉयल इनफील्ड वालों आपकी सर्विस बहुत ही घटिया है। बहुत घटिया काम करते रॉयल इनफील्ड वाले। अब पहले जैसे आप नहीं बना रहे बाइक। जिस चीज़ के लिए मैं गया था वो चीज़ मेरा ठीक नहीं करके दिया, मुझे बहुत बुरा लगा। मुझे राइड करने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रहा। बाकी जल्द से जल्द मेरी बाइक ठीक हो जाए यही बोलूँगा और कुछ नहीं। तो रॉयल इनफील्ड वालों यार मैं ना आपसे बहुत ही ज़्यादा नाराज़ हूँ बिकॉज यार मैं आपके पास लास्ट टाइम सर्विस कराने गया था बाइक, और मेरी बाइक में एक छोटी सी समस्या पता है क्या आ रही थी यार, उसमें ना टैपिट की आवाज़ आ रही थी, बोले तो ज़्यादा ही आ रही थी कुछ। और वो टैपिट की आवाज़ नहीं थी बता दूँ, उसमें एक किट किट की आवाज़ आ रही थी, बोले तो ट्रैक्टर जैसी आवाज़ निकाल रही थी बाइक। उसके वजह से बहुत ज़्यादा इरिटेट होता था मुझे बाइक चलाने में, राइड करने में। तो फिलहाल तो ये रही मेरी रानी, जो कि आज का मौसम ना बहुत ही प्यारा हो रहा है, और इसी प्यारे मौसम में तुम्हारा भाई भी निकला था राइड करने, बोले तो घूमने। मैं पूरा गीला हो चुका हूँ बारिश में यार। बस उस आवाज़ ने ना मुझे इरिटेट ऐसा किया है ना कि भाई राइड करने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा मेरा बाइक यार। बस इसीलिए मैं रॉयल इनफील्ड वाला आपसे बहुत ज़्यादा नाराज़ हूँ। लास्ट टाइम मैं आपके पास आया, आपने एक हफ्ता मेरी बाइक रखी, उसमें आपने इंजन का काम किया, क्या काम किया नहीं किया भाई। आपने बिल में मेंशन तो करा दिया ये चेंज हुआ ये काम हुआ है, बट जिस समस्या के लिए गया था मैं वो समस्या मेरी नहीं हुई ठीक। तो इसलिए मैं बहुत ज़्यादा नाराज़ हूँ। मेरी बाइक आवाज़ कर रही है गाइस, मैं आपको भी सुना देता हूँ, रॉयल इनफील्ड वाला आपको भी सुना देता हूँ किस टाइप की आवाज़ कर रही है मेरी बाइक। ये मैंने स्टार्ट किया अपनी बाइक को, इसमें अभी हल्की हल्की सी आवाज़ आ रही है किट किट की, शायद वीडियो में सुनाई दे रहा होगा कि नहीं दे रहा होगा, बट मैं एक बार सुना देता हूँ आपको। और हर बाइकरों को पता है कि भाई आवाज़ जब आती है तो इरिटेट हो जाता है। ये जो अभी किट किट की आवाज़ सुने हो ना आप, ये तो अभी कम रेस में इतनी आवाज़ आ रही है। जैसे मैं 60-70 लेके जाऊंगा ना, और ये आवाज़ ना भाई ऐसी चुभन महसूस कराती है, और ऐसी चुभन महसूस कराती है मत पूछो, बहुत ही इरिटेट कर देता है, जैसे लगता है कोई पिन मार रहा हो, इस टाइप की आवाज़ आती है। और मैं एक और समस्या के ऊपर बात करूंगा कि आपने बोला था सम कार्ड हटा दो, सम कार्ड हटा दिया मैंने, और भी बात थी जो भी है। और एक और चीज़ ना बड़ी गंदी हो रही है इसमें, पता है क्या, जैसे ही मैं 60-70 की स्पीड में लेके जा रहा हूँ, उसके बाद क्लच जैसे ही पकड़ रहा हूँ ना, उसके बाद गिर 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 की आवाज़ आ रही है। वो किस चीज़ की आवाज़ है मुझे नहीं पता, मेरे ख्याल से आपने इंजन जब बनाया इसका उसी में कुछ ना कुछ कमी रह गई है आपसे, इस वजह से वो आवाज़ आ रही है। आज के टॉपिक में मैं 3-4 मैकेनिक आफ्टर मार्केट बोले तो बाहर 3-4 मैकेनिक से राय लूँगा कि भाई ये किस चीज़ की आवाज़ है। मुझे किसी ने सजेस्ट किया ये टैपिट की आवाज़ है, बट टैपिट तो मैं लास्ट टाइम चेंज कराया था, ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो आज यही बात है कि मैकेनिक से पूछूंगा क्या है नहीं है, 3-4 मैकेनिक से राय लेने के बाद आपके पास जाऊँगा ये क्या समस्या है। अभी फिलहाल ना मैं एक बार राइड करके आपको सुनाता हूँ आवाज़ की यार किस चीज़ की आवाज़ आ रही है, और मैं किन आवाज़ों की वजह से इरिटेट हो रहा हूँ। बहुत ही गंदा वाला यार, जानते हो यार बाइकरों को लोग तो बस ऐसा मौसम मिल जाए और उन्हें तो बस राइड करने से मतलब होता है। वही बात है यार, तुम्हारा भाई भी निकला, बस मूड ख़राब हो गया बाइक के वजह से। बाइक की वजह से नहीं यार, बाइक की आवाज़ की वजह से। फिलहाल तो मैं आ चुका हूँ बाइक पे, और इस बाइक की ना आवाज़ मैं आपको सुनाता हूँ यार। मैंने हल्का सा न्यूट्रल किया, बाइक को इशारा से किया मैंने क्लच, इसकी आवाज़ सुनाई दे रहा होगा कि नहीं। ये वाली आवाज़ ना बहुत ज़्यादा इरिटेट कर रही है मुझे, बहुत ही गंदा। और एक और आवाज़ है किट किट की, वो ना हल्का सा स्पीड जब बढ़ाऊंगा ना तभी समझ में आता है, अभी फिलहाल तो समझ में नहीं आएगा वो आवाज़ किस चीज़ की है। उन्होंने बोला कि वो चेक नहीं करा, खोल के चेक किया, पूरा इंजन ठीक ठाक कर दिया, तब भी नहीं हुआ। पूरा इंजन तो नहीं खोला, हाफ इंजन करा होगा यहाँ से। हाफ इंजन काम किया तब भी समझ में नहीं आ रहा ये क्या दिक्कत है। आवाज़ है वैसे कि नहीं है ये बताओ रोहित भाई, आवाज़ है ना? बाइक ऐसी आवाज़ तो करती नहीं है। देख देंगे ना, देखो कुछ के बाद क्या करेंगे। ये जो आवाज़ आ रही है ना ये चुभती है बड़ी गंदी। टैपिट करवा के टैपिट सेट करो, उसके एडजस्टमेंट क्या वगैरह सेट करो। भाई मैंने टैपिट चेंज ही करा दिया, नया ही लगवा दिया टैपिट, तब पे भी नहीं हो पा रहा। आवाज़ है ना वैसे, साउंड है ना? बाइक ऐसे साउंड तो करती नहीं, पहले आपने भी देखा है। टैपिट की आ रही है ना आवाज़।
तो दोस्तों फ़िलहाल तो आ चुका हूँ मैं रोहित भाई के पास, जो कि ये पहले सर्विस सेंटर में जॉब करते थे रॉयल इनफील्ड के। फ़िलहाल उन्होंने अपना दुकान खोल लिया, जो कि रोहित के नाम से ये रही दुकान उनकी। और फ़िलहाल ये अब अपना काम करते। तो इनसे मैंने अभी बातचीत किया और दिखाया कि क्या दिक्कत है। तो इन्होंने बताया कि भाई टैपिट बढ़िया से सेट नहीं कर रखा है जिसने भी काम किया है। तो इनके कहने का तो मतलब टैपिट की आवाज़ है। अब एक दो और सर्विस से मतलब बोले तो मैकेनिक से पूछते हैं क्या दिक्कत है अपनी बाइक में, फिर उसके बाद चलेंगे सर्विस सेंटर। यार अभी 2 दिन पहले मैं सर्विस सेंटर गया था, तो सर्विस सेंटर में यार पूछ के आया था, तो उन्होंने बोला कि भाई हमारी तरफ से ज़रा सी भी दिक्कत नहीं है बाइक में, इंजन ठीक आवाज़ कर रही है, कोई एक्स्ट्रा आवाज़ नहीं कर रही है बाइक। बट उन्हें नहीं पता कि भाई ये बाइक मेरे से बहुत ही ज़्यादा क्लोज़ है, मैं इस बाइक से बहुत प्यार करता हूँ। 2 साल से चला रहा हूँ मैं इस बाइक को, तो आवाज़ तो मुझे पता ही होगा कैसा है नहीं है, पहले से चेंज है कि नहीं है। और ऊपर से सबसे बड़ी बात, मैंने एक भी सर्विस इसकी आफ्टर मार्केट नहीं कराई है, सारी सर्विस शोरूम से ही कराई, मतलब सर्विस सेंटर से ही कराई है मैंने। उसके बाद भी बाइक का मेरा यह हाल है। अभी रोहित से भी पूछ लिया, वो भी सर्विस सेंटर में पहले काम करता था रॉयल इनफील्ड के, उसने भी बोल दिया कि भाई टैपिट सही से नहीं लगाया है, टैपिट की आवाज़ है। एक और है यहाँ पे सेक्टर 16 में, जो कि रॉयल इनफील्ड की सिर्फ बुलेट के ही काम करते हैं, उनसे भी एक बार जाके पूछ लेता हूँ भैया क्या दिक्कत है इस बाइक में। अगर उन्होंने बता दिया कि बाइक में दिक्कत है तो है, क्योंकि उन भैया के बारे में भी बहुत नाम सुना है मैंने। एक बार जाके उनसे भी पूछ आता हूँ। रॉयल इनफील्ड वाले इतनी घटिया बनाते हैं सामान। अभी पहले इनका नाम जो था सो था, बट अभी ना बहुत गंदा, बोले तो हर चीज़ में क्वालिटी गिरा दी है इन्होंने। देख लो यार, सुबह दिल्ली में कितना ही बारिश हुआ है, ज़रा सा तो बारिश हुआ है, उतने में देख लो मीटर में पानी घुस गया बारिश में। बताओ, अभी जब मैं घर पे स्टार्ट किया था ना, मीटर की एक भी बत्ती नहीं जल रही थी। अभी थोड़ा सा गर्म होने के बाद जली है सारी बत्ती। बहुत घटिया काम करते रॉयल इनफील्ड वाले। अब पहले जैसे आप नहीं बना रहे बाइक। ये देखो, इसमें दिख रहा होगा कि नहीं, मगर साइड में लगा के फ़ोन से बढ़िया सी वीडियो बना के दिखाऊंगा कि इसके अंदर पानी घुस गया है मीटर में। तो दोस्तों यार, सुबह ना जो मैं बोल रहा था ना गिर की आवाज़ आ रही है, तो वो गरारी की आवाज़ थी, जो कि यहाँ से आ रही थी। अभी फ़िलहाल मेरे दोस्त ने सिर्फ़ और सिर्फ यहाँ का कवर हटा के मुझे बताया कि एक आवाज़ यहाँ से कर रही है और दूसरी आवाज़ यहाँ से टैपिट की कर रही है, जो कि 2 आवाज़ है जो कि हो नहीं रही है। ये गरारी की तो आवाज़ चलो समझ में आता है कि ये ख़राब हो रहा है, ये घिस गया है, इसके वजह से आ रहा है, ये तो मैं करवा लूँगा। और दूसरा ये टैपिट की आवाज़ अभी तक ठीक नहीं हुआ, उसके वजह से उन्होंने ये काला वाला जो चीज़ है ना, ये पूरा चेंज कर दिया, इसकी पूरी वायरिंग चेंज कर दी बाइक की, तब भी ये प्रॉब्लम ठीक नहीं हुआ इस बाइक की। बस यही है कि सर्विस सेंटर वालों से यार, जिस चीज़ के लिए मैं गया था वो चीज़ मेरा ठीक नहीं करके दिया, मुझे बहुत बुरा लगा। मुझे राइड करने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रहा। बाकी जल्द से जल्द मेरी बाइक ठीक हो जाए, यही बोलूँगा और कुछ नहीं। दोस्तों आफ्टर मार्केट भी सिर्फ यही पता चला कि इसके टैपिट में दिक्कत है और एक गरारी की दिक्कत है, बस 2 ही दिक्कत है और कोई दिक्कत नहीं है। बट यार सर्विस सेंटर वाले ये जो 2 समस्या थी इसके अंदर, सर्विस सेंटर वाले बताए नहीं ये 2 समस्या है आपकी बाइक में। बताओ, मैं स्टार्टिंग में भी ले गया उनके पास कि भाई टैपिट की आवाज़ है, टैपिट बल्कि मैं नया लगवाया हूँ, मुझे पता है ये टैपिट की आवाज़ नहीं है और ये कोई आवाज़ है। अब जो भी है यही आवाज़ है फ़िलहाल तो। और ये वीडियो बनाने का यही पर्पज़ था कि भाई सर्विस सेंटर वाले बहुत ज़्यादा अभी अपने काम को लेके बहुत ज़्यादा लेजी हो रहे हैं, ज़्यादा बढ़िया काम नहीं कर रहे हैं, यही बस कहना था। और सर्विस रॉयल इनफील्ड की जितनी बाइक आ रही है BS6 में, वो ज़्यादा अच्छी बाइक नहीं आ रही है। ये वीडियो बनाने का यही पर्पज़ था। होप करता हूँ कि आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो भाई लाइक कर देना, और क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। और बुलेट वालों के हिसाब से क्या सही काम होता है, क्या ख़राब काम होता है, ये भी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, कुछ आइडिया मिलेगा मुझे भी। बाकी जल्दी मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय। बस सुबह मूड ख़राब हो गया था, राइड पे गया था तब, कि ये आवाज़ बड़ी चुभती है भाई। रात में भी उस दिन निकला था रात में, तब भी ये आवाज़ के वजह से मुझे बहुत ज़्यादा इरिटेट होना पड़ा। Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa.